कुछ कमाल के किचन लाइफ हैक्स जो आपकी मम्मी को बहुत ज्यादा पसंद आएंगे। नंबर 1, सबसे पहले आपको एक क्लिप को ले लेना है और उसके दोनों जगह पर चम्मच को लगा लेना है। अब आप इससे किसी भी चीज को तेल से निकाल सकते हो। नंबर 2, आप इस टेक्निक से डब्बे से कोई भी चीज को आराम से निकाल सकते हो। नंबर 3, अगर आपका चम्मच भी गंदा हो गया है तो आप उसे बेकिंग सोडा और गर्म पानी से साफ कर सकते हो। नंबर 4, अगर आप भी कुछ बनाते हो और वह ऐसे गिर जाती है तो उसे टेढ़ा करके रखो जिससे वह कटोरे में ही गिरेगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें।